तो अब में एक गाड़ी आई है, ये 2823 टिपर, जिसमें क्राउन नॉइज़ का प्रॉब्लम था और इसमें क्राउन खोला हुआ है। अभी क्राउन में अपने को प्रॉब्लम ये रहा, यहाँ पे क्राउन डिसमेंटल किया हुआ है। आओ चेक कर दे क्या प्रॉब्लम है। रवि सर इधर बादल है, इधर हवा चला ना, पानी में चालू हो गया। ये दोनों में आवाज आ रहा है रवि सर। हाँ, आवाज आ रहा है क्राउन में, दोनों में। क्राउन में दोनों में आवाज आ रहा है। और प्रॉब्लम क्या मिला? कुछ मिला, एक में कुछ नहीं है, दिख रहा हाँ, है। ढूंढ रहे हैं। अभी ढूंढ रहे हैं ना। यही प्रॉब्लम है ना अपना स्पाइडर गियर का। हाँ। इसमें स्पाइडर गियर में अपने ये हुआ है कि ये घिस गया है, उसमें प्ले बढ़ गया है। इसकी वजह से स्पाइडर गियर चेंज करना पड़ेगा। तो अभी देखते हैं, सब फिटिंग करवाते हैं।